ये डाबर हनीटस सिरप है जो हर्बल है, जिसका किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। ये खांसी और गले के खराश में ली जाती है। 10 ml 3 बार इसे ली जा सकती है। इसका किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। जैसे कि आप एलोपैथिक सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत से लोगों को नींदें आती हैं, इसके इस्तेमाल से नींदें नहीं आती हैं। इसे आप किसी भी मेडिसिन शॉप से ले सकते हैं। ये हर जगह लगभग उपलब्ध होती है और इसकी MRP की बात की जाए तो 125 रुपये की ये आती है। ये बहुत ही सेफ़ है और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो थैंक यू।